कोरोना वायरस देश बचाओ आंदोलन की हुई शुरुआत। मध्य प्रदेश छतरपुर जिले में एक आवाज हम सबकी सेवा समिति के अध्यक्ष निसार खान ने कोरोना वायरस देश बचाओ के अंतर्गत आम लोगों को निःशुल्क सैनिटाइजर और मास्क वितरित करने की शपथ ली। वहीं डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की जयंती के मौके पर एक आवाज हम सबकी सेवा समिति के अध्यक्ष निसार खान और उनके समिति के सदस्यों ने निर्णय लिया कि जब तक देश से कोरोना वायरस खत्म नहीं हो जाता तब तक उनकी समिति गरीब और असहाय लोगों को निःशुल्क सैनिटाइजर और मास्क वितरित करेगी। लगाया ना अपना हेलो मास्क लगाओ मास्क लगाए। जी मेरा नाम निसार खान है। एक आवाज़ हम सबकी सेवा समिति का अध्यक्ष हूँ। आपने जयंती मनाई, किस उद्देश्य से मनाई है? देखिए, हमारी जो विचारधारा है, हमारे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी की जयंती के उपलक्ष्य में और हमारे जो संविधान रचनाकार हैं उनके आज जयंती है, तो उनको हम लोगों ने, हमारी समिति के मेंबरों ने और सभी ने मिलकर आज पुष्पमाला भेंट की है और उनके चरणों में अर्पण किया है। और दूसरा, आज हम इस उपलक्ष्य में 30वां जन्मदिन और इस उपलक्ष्य में हम लोगों का सिर्फ यही है कि आने वाले समय में जैसे कि ये कोरोना महामारी चल रही है, तो हम लोग, हमारी समिति निःशुल्क सैनिटाइजर और मास्क वितरण करेंगे और जैसे कि हम लोग पहले भी करते आए हैं, समाज हित में और देश हित में काम करेंगे और आगे भी इसी तरीके से हम लोग मिलकर ही आगे बढ़ेंगे और समाज हित में काम करेंगे। दूसरा, ये आज मैं आप सबके माध्यम से कहना चाहता हूँ कि जो हमारे देश के रचनाकार थे और जो हमारे गौरव हैं और भारत रत्न से जो सम्मानित हैं, उनको हम लोग नमन करते हैं और हम बस यही चाहते हैं कि उनके बताए हुए रास्ते पे चलें और जितना भी हम लोगों से बेहतर हो सके समाज हित में और देश हित में काम करेंगे। यही हमारी सोच है, यही हमारी विचारधारा है और हम ये चाहते हैं कि सभी हमारे साथ आएँ और लोगों को भी मतलब जागरूक करें, खुद भी जागरूक हों। और आज जो कोविड चल रहा है, तो अल्लाह भगवान से यही दुआ करते हैं कि ये जल्द से जल्द ख़त्म हो और हमारा समाज स्वच्छ हो, हमारा देश स्वच्छ हो।